सामने दोस्तों हमारे पास आल्टो आई है। गाड़ी कभी स्टार्ट हो जाती है, कभी नहीं स्टार्ट होती, कभी मिसिंग करती है, बहुत ज़्यादा झटके लेती है। तो इसका केम का रंग भी चेंज करके देखा, फ्यूल पम्प भी चेक किया, मसला हल नहीं हो रहा था। तो जैसे ही हमने इसकी वायरिंग यहाँ से ओपन की है, तो ये इग्निशन की वायर है, ये बिल्कुल ही साथ हल्की सी टच थी। फिर एक ये वायर है, ये भी शॉर्ट थी, हल्की सी साथ टच थी। तो ये फॉल्ट आ रहा था गाड़ी में। अगर आपके साथ भी आल्टो पाकिस्तानी नए मॉडल में इस तरह का मसला है कोई, तो सबसे पहले इसकी वायरिंग चेक करें आप। तो गाड़ी में हम बड़ा पहले खपे हैं, फिर हमने इसकी वायरिंग ओपन की है, तो ये यहाँ से डैमेज है।